ये आज छुट्टी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं मेरा पंजाब चैनल ते को वीरां भैणां भरावां सारे खुश आमदीद करना। अल्लाह पाक की ज़ात अगे दुआ करना कि अल्लाह पाक सब में खुश रखे। हुण शाम हो गई है तो लेट काफ़ी हो गई, लेकिन मैं सोचा कि जितनी गर्मी पड़ रही है ना, बहुत ज़्यादा गर्मी, तो मैं पानी भर के लाया तो साढ़े कमरे के छत ना सुबह सवेरे परिंदे आ जाते, बहुत ज़्यादा परिंदे आते। तो वैसे भी आते हैं, यानी कि साढ़े घर वैसे एक दुकान भी है, गोश्त वैसे भी आते, लेकिन मैं सोचा उन्होंने वास्ते ना पानी रख देना, सवेरे आएंगे सवेरे सवेरे इंशाल्लाह सारा दिन पानी पीएंगे, तो मैं उन्हें सोच रखदा। मैं पानी रख दिता तो मैं रोटी लईए नाल ते रोटी के टुकड़े करदा, तो इस जगह तो रोटी रखांगे इंशाल्लाह। दिन परिंदे आएंगे तो खाणगे। तो तुहाडे अगे भी रिक्वेस्ट है सारे अगे कि जिन्हें साढ़े व्यूज़र वेख रहे हो साढ़े चैनल नूं या वीडियो नूं वेख रहे हो, तो छत दे जिहड़े घरां दी छत्तां हैगी उहदे उत्ते पानी रखो और परिंदे वास्ते कुछ खाण पीण वास्ते, क्योंकि जानवर बेचारे जिहड़े हुंदे ना, इन्हां नूं बाज़ औक़ात खाण पीण को नहीं मिलता। मौसम इतना गर्म हो चुका है तो गर्मी की वजह तो हर चीज़ का मूँह खुला होंदा, यानी कि देखने जानवर जिहड़े परिंदे हैगे बेचारे ने मूँह खुले होंदे, पानी नहीं मिलता। तो इस वजह तो ऐसे करके भी कुछ रख देने, तो यह एक सदका जारिया। तो इस चीज़ नाल अल्लाह पाक रोज़ी बरकत भी पांदा है। तो अल्लाह पाक दा हुक्म ही है कि तुसी बेज़बान जानवरों की खिदमत करो, तो अल्लाह पाक तुहाडे वास्ते आसानियां करदा है। तो थोड़े जे मैं रोटी के टुकड़े पानी दे विच भी डाल देना ताकि सुबह तक गले पे होणगे और परिंदे खाणगे। रोटी और भी मेरे को हैगी, तो तुहाडे अगे भी रिक्वेस्ट आएगी। तो इस मौसम दे विच जानवरों वास्ते परिंदे वास्ते कुछ न कुछ तरदत करना चाहिए हैगा। तो छत ते पानी रखो। लाइट तो काफ़ी स्लो हो गई, लेट बड़ी हो गई है वीडियो बनाने, तो मैं असल आया सी हुण कि सुबह सवेरे टाइम को नहीं मिलता, गर्मी भी आती, तो मैं फिर निकल जाना अपने काम में। मैं सवेरे सवेरे परिंदे आते देखो, साड़ी छत काफ़ी सारी वसी है, खुली है, क्योंकि उत्ते कमरा कोई नहीं हैगा। तो तां करके मैं हुण रख दिता ताकि सुबह तक कोई आन जानवर परिंदे वगैरह तो वो इस यानी कि ना रोटी रोटी भी खाणगे, पानी भी पीणगे, तो नाल खुश्क रोटी होर भी रखी है टुकड़े करके छोटे छोटे, और इंशाल्लाह सुबह होर ज़्यादा रखांगे। तो ये एक खिदमत है जानवरों की। तो तुसी भी अपने घरों की छत्तां ते पानी रखो और जानवरों वास्ते परिंदे वास्ते यानी कि रोटी या कुछ खाण पीण वास्ते रखो। तो अज की वीडियो एंड करने, तो ये अल्लाह पाक सब वास्ते आसानी करे। हो सकता है तुहाडे एक छोटे जे अमल नाल अल्लाह पाक तुहाडे मेहरबान होवे। अल्लाह पाक हमेशा मेहरबान इंसान ते, लेकिन एक अमल ऐसा होंदा इंसान दा जिस नाल अल्लाह पाक अपनी नेमतां नाल इंसान नूं नवाज देंदा। तो अल्लाह पाक सब वास्ते आसानियां करे। इंशाल्लाह अगली वीडियो नाल मिलांगे। अपना ख्याल रखो, अपने बच्चों का ख्याल रखो। इन्हें तक इजाज़त चाहते। अल्लाह हाफिज़। तो तुहाडे अगे रिक्वेस्ट है कि साढ़े चैनल मैं और मेरा पंजाब नूं लाइक शेयर और सबसक्राइब करो, क्योंकि साडा ज़ाहिर गल है एनिमल नाल जानवरों नाल तल्लक आएगा। जानवरों का वीडियो असीं अपलोड करना, तो कोशिश करनी चाहिए है कि जानवर पालतू भी रखे हुए तो उन्होंने भी इस गर्मी के बचाना चाहिए, उन्होंने पानी शानी का निज़ाम अच्छा करना चाहिए। आज की वीडियो एंड होगी, अगली वीडियो तक इजाज़त चाहते। इन्ने तक अल्लाह हाफिज़।